بسم الله الرحمن الرحيم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال الله سبحانه وتعالى ولا تدعوا من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم وقال الله سبحانه وتعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين وقال الله سبحانه وتعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لغدوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها وكما قال صلى الله تعالى عليه وسلم محترم بزرگ دوستوں یہ امت خیر امت امت ہونے کی وجہ سے نہیں ہے اور یہ امت خیر امت انفرادی اعمال کی وجہ سے بھی نہیں ہے یہ امت خیر امت صرف اور صرف دعوت کی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے جن صحابہ کو اپنے نبی کی صحبت کے لیے چنا ہے وہ صحابہ خود اپنے متعلق فرماتے ہیں صحابہ اپنے متعلق کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم دعوت پر نہیں ہیں تو ہم خیر امت نہیں ہیں صحابہ اپنے متعلق کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم دعوت پہ نہیں ہیں تو ہم خیر امت نہیں ہیں جب صحابہ اپنے متعلق یہ کہہ رہے ہیں تو صحابہ کے بعد والے افراد کیسے اپنے آپ کو بغیر دعوت کے خیر امت میں شامل کر سکتے ہیں حضرات صحابہ خود فرماتے ہیں اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے خیر امت کی یہ بنیاد لگائی ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس ابھی تو لوگ سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ کچھ لوگوں کا کام ہے کوئی نفلی کام ہے کر لو تو بہت ثواب کی بات ہے نہیں کرو تو کوئی گناہ نہیں حالانکہ ایک صحابی بھی دعوت سے خالی اور فارغ نہیں ملے گا ابتدا سے انتہا تک سارے صحابہ دعوت میں مشغول ملیں گے اللہ نے کنتم کہا ہے کنتم خیر امتن انتم نہیں کہا ہے انتم خیر امتن کنتم اور انتم میں بہت فرق ہے کنتم نے شرط لگا دی ہے کہ تم خیر امت اسی وقت ہو سکتے ہو جب بھلائیوں کا حکم کرو گے اور برائیوں سے روکو گے اچھی طرح غور کریں اس آیت کریمہ میں دعوت کے علاوہ کسی فریضے کا ذکر نہیں ہے کہ اگر تم نماز نہ پڑھو تو خیر امت نہیں ہو روزہ نہ رکھو تو خیر امت نہیں ہو حج نہ کرو تو خیر امت نہیں ہو زکوٰۃ نہ دو خیر امت نہیں ہو اللہ نے تذکرہ کیا دعوت کا امر بالمعروف اور نہی عن المنکر یہ دونوں کام تمہیں ساری انسانیت سے بہتر ثابت کر دے گا اور اگر یہ دونوں کام نہیں ہوں گے برائیوں کو حکم کرنا برائیوں کو روکنا اگر امت اس کام کو چھوڑ بیٹھے گی تو سب سے پہلا نقصان یہ ہوگا کہ امت وحی کی برکات سے محروم ہو جائے گی قرآن کی برکتوں سے حدیث کی برکتوں سے یہ امت محروم ہو جائے گی اور دوسرا نقصان یہ ہوگا کہ اگر یہ امت دعوت چھوڑ بیٹھے گی
तो दुआओं की कबूलियत से महरूम हो जाएगी। साफ हदीसों में हजरत आयशा फरमाती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ लाए, आपने किसी से बातचीत नहीं फरमाई, तो मैंने आपके चेहरे अनवर को देख कर महसूस किया, अहम बात पेश आई। आपने वजू फरमाया, मस्जिद तशरीफ ले गए तो आपने कहा, मुरु बिल मारूफ व नहु अनिल मुनकर, कि भलाइयां फैलाओ, बुराइयों से रोको। फिर आपने कहा कि अगर तुम ये काम नहीं करोगे तो तुम दुआएं मांगोगे, अल्लाह फरमा रहे हैं मैं तुम्हारी दुआ कबूल नहीं करूंगा। तुम अपने गुनाहों की माफी चाहोगे, अल्लाह फरमा रहे हैं मैं तुम्हारे गुनाहों को माफ नहीं करूंगा। तुम दुश्मनों के खिलाफ मेरी मदद चाहोगे, अल्लाह फरमा रहे हैं मैं तुम्हारी मदद नहीं करूंगा। तो वही की बरकत से महरूम होगी और दुआओं की कबूलियत से महरूमी होगी। और तीसरा नुकसान ये होगा कि दावत छोड़कर यह उम्मत अपने हालात में और अपने मसाइल में अल्लाह के नेक बंदों से दुआ करवाएगी तो अल्लाह उन नेक बंदों की दुआ इनके हक में कबूल भी नहीं करेंगे। इसलिए ये कोई किसी तबके का, किसी फर्द का, किसी जमात का काम नहीं है, कोई तंजीम नहीं है, कोई तहरीक नहीं है, कोई पार्टी नहीं है, कोई इदारा नहीं है, कोई क्लब नहीं है, ये पूरी उम्मत की इज्तिमाई जिम्मेदारी है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह खुद फरमाते हैं, हजरत उमर का कौल है कि जो खैर उम्मत बनना चाहे वही आयत करीमा की शर्तों को पूरा करे। हजरत उमर फरमा रहे कि जो खैर उम्मत बनना चाहे वही आयत करीमा की शर्तों को पूरा करे, तो उसकी शर्त यह है कि दावत पर आए। बहुत अच्छी तरह हम लोगों को बैठ कर गौर करना चाहिए कि क्या बुनियाद है जिसकी वजह से सहाबा सारी दुनिया पे गालिब आ चुके थे और सारी दुनिया उनके सामने मगलूब हो चुकी थी। अब वो क्या चीज हमारे अंदर से निकल गई जिसकी वजह से मुसलमान दिन ब दिन मगलूब होते चले जा रहे। एक ख्याल ये है, लोग ये कहते हैं कि भाई इनके पास असबाब नहीं है, मुनासिब नहीं है, ओहदे नहीं है, डिग्रियां नहीं है, इसलिए मुसलमान दुनिया के अंदर मगलूब हो रहे हैं। ये सोच मुसलमानों की नहीं है, ये सोच मुनाफिकों की है। मुनाफिकीन ये सोचते थे कि हमारे पास असबाब नहीं है, ओहदे नहीं है, मुनासिब नहीं है, इसलिए हम मगलूब हैं। मुसलमानों की सोच नहीं है, उम्मत दावत छोड़ी है इसलिए उम्मत मगलूब हुई है। बगैर दावत के कसम खा के ये बात कही जा सकती है, उम्मत खसारे से नहीं निकल सकती। अल्लाह ने कसम खा के बात इरशाद फरमाई है, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर इल्ला लजीना आमनु वअमिलुस सालिहात वतवासौ बिल हक वतवासौ बिस सब्र। कसम खा के अल्लाह ने बात इरशाद फरमाई है कि उम्मत बगैर दावत के खसारे से नहीं निकल सकती। जैसे ईमान आमाल सालिहा ये अपनी नजात के लिए शर्त है, उसी तरह तवासी बिल हक यानी उम्मत को ईमान सिखाना और तवासी बिस सब्र यानी उम्मत को ईमान सिखाना, ये दोनों चीजें अपनी नजात के लिए ऐसे ही शर्त है जैसे ईमान रामा ने सारिया शर्त है। चारों अखबार एक सतह की, जो हैसियत ईमान रामा ने सालिहा की है वही हैसियत तवासी बिल हक और तवासी बिस सब्र की है। तवासी बिल हक कहते हैं ईमान की मेहनत को और तवासी बिस सब्र कहते हैं आमाल की मेहनत। कसम खा के अल्लाह ने इरशाद फरमाया, और जमाने की कसम अल्लाह ने इसलिए खाई है ताकि ये बात समझ में आ जाए कि ये बात, ये मुतालबा अल्लाह तबारक ताला का सिर्फ सहाबा के जमाने तक महदूद नहीं है, बल्कि ये मुतालबा अल्लाह तबारक ताला का कयामत तक के जमाने के लिए। इसलिए जमाने की कसम खाई है। जमाना कब तक बाकी रहेगा? कयामत तक। जमाने की कसम खाई, जमाने की कसम खा के अल्लाह इरशाद फरमाने, बड़ी बड़ी गलत फहमी और बड़ी भूल हम लोगों से ये हुई है जिसकी वजह से ये उम्मत अपने मकाम से नीचे गिर गई। लोग ये समझते हैं अमल की दावत वो दे जो खुद अमल कर रहा, और बुराई से रोकने की मेहनत वो करे जो खुद बुराई से रुक रहा हो। ये इतनी बड़ी नादानी है, शैतान का धोखा ये। सैयद इब्ने जुबैर रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े साधी है, फरमाते हैं कि आदमी शैतान इंसान को खैर से रोकता है इस धोखे के अंदर मुब्तला करके कि आप तो उस खैर पे अमल करते नहीं हो, उस खैर की दावत क्यों देते हो, ये शैतान का धोखा है। सैयद इब्ने जुबैर फरमा रहे, और आदमी और शैतान इंसान को बुराई के रोकने से, मेहनत से,
ये कह के ये समझा के रोकता है कि तो तू तो खुद उस बुराई के अंदर मुब्तला है, तो दूसरों को कैसे रोकेगा। हालांकि मुहतरम दोस्तों बुजुर्गों, भलाइयों का हुक्म करना और बुराइयों से रोकना ये इस उम्मत का ऐसा फरीजा है जो सारे फरा जो किसी फरीजे के तर्क होने के बावजूद फर्ज है। नमाज के तर्क होने के बावजूद दावत फर्ज है, रोजे के तर्क होने के बावजूद दावत फर्ज है। ऐसा नहीं है कि अमल करने वाला दावत दे, बल्कि अमल ना करने वाला अमल की दावत से अमल पर आ जाएगा। बुराइयों के अंदर मुब्तला शख्स बुराइयों के रोकने की मेहनत से खुद बुराइयों से बचने वाला बन जाएगा। ठीक भाई, नमाज अलग फरीजा है, रोजा अलग फरीजा है। कोई आदमी नमाज छोड़े तो उसके रोजा छोड़ना जायज है? क्यों भाई? अरे बोलो ना। वहां साहब साहब भोपाल में कहने लगे, हमारा मजमा तकरीर सुनने का आती, तकरीर बयानात। माना फरमाने लगे कि इन तर्रारों ने दावत के मिंबर को कानों की अय्याशी बना दिए। तकरीर सुनने का आती हमारा मजमा, अच्छे बयानात, दावत के मेंबर को कानों के याशी बना दिए कि जो बात कानों के मजे के लिए सुनी जाएगी उससे हिदायत कभी नहीं मिलेगी। दोनों मुस्तकिल फरीदा है। इसलिए मुस्तकिल दोस्तों बुजुर्ग, हम सबको समझना है, हम सबको मेहनत से बसीरत के साथ आना है। कुरान से दावत समझे, मौना फरमा रहे कि लोग कुरानों से दावत समझते हैं, कुरानों से। हालांकि दावत किससे समझे? कुरान से समझे। मौलाना फरमा रहे कि जितना कुरान से दावत समझेंगे उतनी बसीरत इस्तकामत होगी। अल्लाह ताला साफ फरमा रहे हैं, जुमला इनकारी है, इस्तफाम इनकारी। अमन अहसन खौल मिम्मन दआ इलल्लाह वअमिल सालिहा, सबसे बेहतर दीन उस शख्स का होगा जो दावत और इबादत को जमा करेगा। दावत देते हुए इबादत करे, इबादत करते हुए दावत दे, सबसे बेहतर दिन उस शख्स का होगा जो दावत और इबादत को जमा करे। हजरात सहाबा दावत और इबादत पर, दावत और इबादत को जमा करने की वजह से इतनी कुव्वत उनके अंदर पैदा हो गई थी, वो दुनिया के बड़े बड़े बादशाहों को ऐसे दावत दिया करते थे जैसे लोग रास्ता चलने वाले मामूली आदमी को दावत देते, बड़े बड़े बादशाहों को। किसी किस्म का डर नहीं, किसी किस्म का खौफ नहीं। शुजा इब्ने वहाब रज़ियल्लाहु अन्हु किसरा के पास दावत देने गए, कितना बड़ा बादशाह, सुपर पावर ताकत, उसको दावत दे रहे हैं। उसने आप इस्लाम का खत फाड़ दिया, उसको पहलों से रोन दिया, तो आपके दिल में कोई डर नहीं कि मुझे डरने की क्या जरूरत? अल्लाह ने भेजा था, अल्लाह की तरफ बुलाने के लिए गए थे, डरे तो वो जिसको भेजा नहीं गया है, वो डरे जिसको भेजा नहीं गए। मुलाकात में क्या डालना? लोग कहते हैं मैं इससे बात नहीं करूंगा, बहुत बड़ा आदमी, तो काहे का डर रहे हो? अल्लाह ने भेजा है, अल्लाह की तरफ बुलाने जा रहे हो, डरे थे वो जिसको भेजा नहीं गए। तो शुजा इब्ने वहब ने कहा मुझे क्या परवा कि मुझे अल्लाह ने भेजा था, मैं तो अल्लाह की तरफ बुलाने गया था, ये जाने उसका काम। अल्लाह अकबर। मौलाना फरमाने लगे, कितना अहम जुमला है, इबरत का जुमला है। मौलाना फरमाने लगे कि जब दाई अपनी जिम्मेदारी पूरी कर देता है, सुनो ध्यान से, कितना मुबारक जुमला है कि जब दाई अपनी जिम्मेदारी पूरी कर देता है और मधु इनकार करता है तो अल्लाह ताला मधु के मुकाबले में बताते खुद तशरीफ लाते कि तू हट गया, अब इसको मैं देखता, अब मैं इसको देखूंगा, इसने दावत का इनकार किया कि तुम पीछे हटो, अब इसको मैं देखता हूँ। तो किसरा के मुकाबले में अल्लाह बताते खुद तशरीफ लाए और ऐसा सफाया किया उसका। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया हलक किसरा फला किसरा बादा, ये किसरा जब मरेगा अब इसकी नस्ल काट के रख देंगे अल्लाह ताला, कयामत तक किसरा के खानदान का कोई नहीं मिलेगा। जब दावत देने वाले अपनी जिम्मेदारी पूरी कर देते हैं और मतों इनकार कर बैठता है तो अल्लाह ताला दाई से फरमाते हैं कि तुम पीछे हटो, अब इसके मुकाबले में हम बजाते खुद तशरीफ लाते हैं। दावत ये दीन पे इस्तकामत का जरिया है, दावत और इबादत को जमा करना ये अल्लाह की मदद को खींचने का जरिया है, ये अल्लाह की नुसरत और तायदे गायबी का सबसे यकीनी सबब है, ये कायनात को मुसख़र करने का सबसे यकीनी सबब है, दावत और इबादत को जमा करें। अभी तो दावत और इबादत को जमा करने की बात तो दूर रह गई, अभी तो लोग दीन में ही समझौता करने लगे,
कुछ तुम हमारी मान लो, कुछ हम तुम्हारी मान ले, हम कुछ छोड़ दे, तुम कुछ छोड़ दो, हम तुम्हारी कुछ मान ले, तुम हमारी कुछ मान लो, इसी में समझौता करने लगे। हालांकि दावत और इबादत की जमा करने की वजह से अल्लाह तबारक ताला ने सहाबा को वो कुव्वत अता फरमाई थी, उनके बोल में, उनके अल्फाज में इतनी कुव्वतें अल्लाह ने दी थी, उनके जबान से निकले हुए अल्फाज, उनके जबान से निकले हुए अल्फाज सामने वालों के दिलों में ऐसा रोब और दबदबा पैदा करते थे कि रोब और दबदबा बड़े से बड़े हथियार से हासिल नहीं होगा। सहाबा का मुकाबला हो रहा है यहूदियों के साथ दरियाए दिजला के पास, तो यहूदियों ने सोचा कि सुलह करना चाहिए। तो एक यहूदी जिम्मेदार एक सहाबी के पास आए, कहने लगे कि लड़ाई मत करो, ऐसा करें आधा दरिया का पानी तुम इस्तेमाल करो और उससे लगी हुई साहिल की जमीनें तुम इस्तेमाल करो और आधे दरिया का पानी हम इस्तेमाल करते हैं और उससे लगा हुआ साहिल हम इस्तेमाल करें, तो आधे आधे पे सुलह कर लो, किस बात का झगड़ा है। सहाबी को जोश आया, कहने लगे तू समझौते की बात कर रहे, हमारा तो ये यकीन है अल्लाह के वादों पर और हमारा तो ये एतमाद है अल्लाह की जात पर और हमें तो यकीन है कि हम तुम्हारे सारे इलाके पे गाली बाके रहेंगे और अपने इलाके के दरख्तों का फल तोड़ तोड़ कर तुम्हारे इलाकों में जो दरख्त लगे हैं उस पर जो शहद लगा हुआ है अपने इलाके के दरख्तों को तोड़ कर तुम्हारे इलाके के शहद के साथ मिलाकर खाएंगे। क्या जुमला का है, कोई सूरत पड़ी, कोई वजीफा पड़ा, कोई हथियार दिखाया, कोई बंदूक दिखाई, कुछ भी नहीं। ये जुमला का एक साबिन है कि तो समझौते की बात कर रहे हैं, हमें तो ये यकीन है कि हम अपने इलाके का फल तोड़कर तुम्हारे इलाके के दरख्तों के शहद के साथ मिलाकर खाएंगे। वो यहूदी ने जब ये बात सुनी उसके दिल में ऐसा खौफ पैदा हुआ, ऐसा रोब पैदा हुआ, ऐसा कभी उसके दिल में पैदा हुई। उसने जाके ये जुमला अपने जमात को नकल किया कि देखो उनके आदमी क्या कह रहे हैं, उनके दिलों में ऐसा खौफ ऐसा रोब पैदा हुआ, वो अपने घरों को छोड़कर, अपने किलों को छोड़कर, अपने महल्लात को छोड़कर, अपने सामानों को छोड़कर सब भाग निकले, सारा मैदान खाली कर दिया, हत्ता के अपने बीवी बच्चों को छोड़ दिया। एक यहूदी बूढ़ा जो घिसड़ घिसड़ कर चल रहा था उससे जमात के जिम्मेदार ने पूछा, अरे तुम कहाँ भाग रहे हो, क्या हो गया तुम्हें। तो कहने लगा कि तुम्हारे साथी ने जो बात कही है हमारे दिल में ऐसा रोग पैदा हुआ है कि हम यहाँ टिक नहीं सकते हैं, तुम्हारा मुकाबला करने तो दूर की बात है। तो जिम्मेदार ने पूछा उस साथी से कि तुमने क्या कह दिया, तो उसने कहा मुझे पता ही नहीं मैंने क्या कहा, वाह मुझे पता ही नहीं मैंने क्या कहा, मुझे तो याद ही नहीं है मैंने क्या कहा। सुभान अल्लाह, क्या बात है, मुझे याद ही नहीं मैंने क्या कहा। कहने वाले को याद नहीं है, सुनने वाले को कितना खौफ है, सारा मैदान सारा इलाका बेगैर लड़े हुए भागे हैं, अपनी बीवी बच्चों को छोड़कर भागे हैं, कितना रोग उनके दिलों अंदर होगा। ये दावत और इबादत को जमा करने की कुव्वत है। कहां खो गई वो सिफत हमारे अंदर, वो इस्तेदाद कहां चले गई कि दीन यानी फर्ज का छोड़ना तो बहुत बड़ी बात है, फर्ज का छोड़ना। दावत की वजह से मुसलमान में वो कुव्वत पैदा होगी कि अब पूरी दुनिया और अपनी जान अपना सब कुछ कुर्बान कर देगा, एक सुन्नत को छोड़ने पे का एक सुन्नत के छोड़ने पर तैयार नहीं होगा। फर्ज का छोड़ना तो बहुत ऊंची बात, एक सुन्नत का तोड़, एक सुन्नत का छोड़ देना उसे बर्दाश्त नहीं होगा, अपना सब कुछ कुर्बान कर देगा। आते अब्दुल्ला इब्न हुज़ैफ़ा सामी से बादशाह ये कह रहे कि थोड़ी देर के लिए ईमान छोड़ दो, ईसाई बन जाओ, अपनी आधी संतानत दे देंगे, अपनी बेटी से निकाह करा देंगे। कितनी बड़ी बात कह दी, सारी दुनिया की औरतों से निकाह करा दे और सारी दुनिया की कायनात और सारी दुनिया के खजाने मेरे कब्जे में जमा कर दे, पलक झपकने के बराबर ईमान छोड़कर ईसाइयत को कबूल करना, फिर दोबारा ईमान में दाखिल होना, इतना भी मुझे गवारा नहीं है। कहां चलेगी यह सिफत, ये अपने दीन पे इस्तकामत, ये मजबूती, ये सिफत कहां खो गई। इसकी सबसे बड़ी वजह दावत का तोड़ना है। देखो मुस्तफा दोस्तों, ये बात बिल्कुल हक है, मौना फरमा रहे हैं, अगर हम उम्मत को अल्लाह की तरफ नहीं बुलाएंगे तो बातिल वाले उम्मत को अल्लाह के गैर की तरफ जरूर बुलाएंगे। ये तय, या तो आदमी अपने दीन का दाई होगा
या दूसरों के दिन का मदू होगा। अगर हम लोगों को, अवाम को, उम्मत को अल्लाह की तरफ नहीं बुला रहे हैं तो बातें लोगों को अल्लाह के घर की तरफ जरूर बुलाएगा। ये मदद है, इसके साथ अल्लाह, ये मेहनत है, इसके साथ अल्लाह की मदद हक है, हक है। वो मेहनत जो, वो मदद जो अल्लाह ने अंबिया के साथ की है, वो मदद जो अल्लाह ने सहाबा के साथ की है, हम में से हर एक के साथ अल्लाह मदद करेंगे। अगर अल्लाह तबारक ताला की मदद सिर्फ नबी के साथ खास होती तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ये फरमाते हैं इन्नमा या रब्बे सयादी, जैसा मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा जब बनी इसराइल ने देखा कि सामने दरिया है पीछे फौज है, घबरा गए, तब क्या होगा? तो मूसा अलैहिस्सलाम क्या फरमा रहे हैं इन्नमा या रब्बी सयादीन, कि अल्लाह मुझे रास्ता दिखाएगा, अल्लाह मेरे साथ है। ये पूरी उम्मत को नबियों वाली मेहनत करना है और नबियों वाली मेहनत पर नबियों वाली मदद इनके साथ है। इसलिए जब आप अलैहिस्सलाम के हालात आए हैं और वो सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु घबरा रहे हैं तो आप रसूल ला तहज़न इन्नल्लाह माना, डरो मत, अल्लाह हम में से हर एक के साथ है, हर एक के साथ है। फिर मेरे दोस्तों बुजुर्गों, ये समझना चाहिए हमें कि जैसे इबादत में तसलसल है, हमेशगी है, ऐसी दावत में तसलसल है। ये नहीं कि ढाई घंटा लगा के फारिग हो जाए, चिल्ला देकर फारिग हो गए, तीन दिन लगा के फारिग हो गए। इन फिरो खिफाफ व सिकाला, हर हाल में चलो फिरो अल्लाह के रास्ते में, हर हाल में चले फिरे अल्लाह के रास्ते में। सेहत हो, बीमारी हो, तंगदस्ती हो, फराकी हो, अमीरी हो, गरीबी हो, हाकिम हो, महकूम हो, हर हाल में चले फिर अल्लाह के रास्ते में। अल्लाह के रास्ते में चलना फिरना छोड़ देना, खुरूज और नकल हरकत, इसका कोई मुतबादिल अमल है ही नहीं, कोई मुतबादिल अमल नहीं है इसका, बजाते खुद मकसूद है। हजरत साहबा ने 6 महीने की छुट्टी मांगी है, 6 महीने की छुट्टी, सारे मकामी काम करते हुए, मकामी काम भी करेंगे, नमाजों का एहतमाम भी करेंगे, जिक्र की पाबंदी भी करेंगे, आने वाली जमातों की नुसरत भी करेंगे। कितने छुट्टी चाहिए? 6 महीने की छुट्टी है, खुरूज वाली मेहनत नहीं करेंगे, बाकी सब करेंगे, सब करेंगे। 6 महीने की छुट्टी, फौरन अल्लाह ने आयत करीमा नाजिल फरमाई वला तुल्कु बिअयदीकुम लिततहलुका, अपने आप को अपने हाथों हलाकत में मत डालो। खुरूज का छोड़ना सारे मकामी आमाल के साथ अल्लाह उसे हलाकत फरमा रहे, हलाकत फरमा रहे। ला तुल्कु बिअयदीकुम, 6 महीने की रुख्सत मांगी, उससे हलाकत की धमकी दी गई, जिंदगी दावत से दूर है, खुरूज से दूर है, अल्लाह की कितनी नाराजगी हो रही होगी। तो तसलसल चाहिए। हजरत साहबा किसी हाल में रुके नहीं है, हर हाल में चले फिरे अल्लाह के रास्ते में, कि खुरूज और नफल हरकत का कोई मुतबादिल नहीं है। अल्लाह, इतना यकीन होना चाहिए हम सब लोगों को कि अल्लाह के कुर्ब का सबसे बड़ा जरिया अल्लाह के रास्ते की कुर्बानी और मुजाहिदा है, सबसे बड़ा जरिया। सही हदीस है, मुंतखब में देखें आप, अल्लाह के रास्ते का, अल्लाह का कुर्ब, अल्लाह के रास्ते की कुर्बानियों की बुनियाद पर जो अल्लाह का कुर्ब मिलता है, इसके करीब भी कोई अमल भटक नहीं सकता है। अल्लाह का कुर्ब, उसकी महबूबियत सबसे ज्यादा अल्लाह के रास्ते की कुर्बानी और उसके मुजाहिदों पर मिलती है। मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह ने तो इतने यकीन के साथ अपने मजमे को उठाते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हर उम्मती को दावी बनाया है, हर सहाबी को दावत को उठाया है। हजरत साहबा कभी भी हरमैन के क्याम को, हरमैन की इबादत को, हरमैन में मरने को, हरमैन की मौत को अल्लाह के रास्ते के खुरूज से अफजल कभी नहीं समझते थे। मदीने में रहना, मदीने में मरना, मदीना का क्याम, कभी उसको अल्लाह के रास्ते खुरूज से अफजल नहीं समझते थे। तो क्या हैसियत है दुनिया के किसी शहर की और किसी कोने की मदीना के मुकाबले में, क्या हैसियत है? सहाबा मदीने में मरना ऐसा समझते थे, अरे मदीने में मौत हो गई ऐसा समझते थे उसे। इन फिरो खिताफ और मुतफाना, हर हाल में चलो फिरो अल्लाह के रास्ते में। लोग ये समझते हैं, कह रहे भाई ये तो कलमा नमाज सही करने की मेहनत है, जिनका कलमा सही ना वो फिर है, जिनका नमाज सही ना वो फिर है। हालांकि मुहतरम दोस्तों, कलमा नमाज तो सही करना ये तो इस मेहनत के पहले दिन का असर है। देखो 3 दिन में अल्लाह के रास्ते लोग निकलते हैं, पहले दिन में कलमा सही हो जाते हैं, पहले दिन में नमाज सही हो जाती है,
कितना कितनी तरक्की होती पहले दिन के अंदर। इस मेहनत का मकसूद तो मुहतरम दोस्तों अपने ईमान में नूर पैदा करना है, अपने ईमान में गिला पैदा करना है, अपने ईमान को सफैया से निकाल के हकीकत के अंदर बदलना है। इस मेहनत का मकसूद है, सिर्फ मालूमात मकसूद नहीं है, वरना अहले इल्म क्यों निकलेंगे? मालूमात मकसूद नहीं है, अहले इल्म क्यों निकलेंगे? इस मेहनत का तो मकसूद ही है अल्लाह का क़ुर्ब, उसकी रजामंदी, उसकी महबूबियत, उसका तकर्रुब, अपने ईमान में नूर और जिला पैदा करना, तफहियत से बजाय हकीकत के अंदर आना, ये इस मेहनत के जरिए मकसूद है। इसलिए मेरे दोस्तों बुजुर्गों मुसलसल मेहनत में लगे रहना चाहिए। इस मेहनत के जरिए सबसे पहला मकसूद, सबसे बुनियादी जो मकसूद है वो अपने यकीन को बदलना है। अल्लाह के गैर का तासुर दिलों से निकले, अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह की अजमत, अल्लाह की कुदरत, अल्लाह की रुबूबियत, इसका यकीन दिलों में आ गए, सबसे पहला मकसूद है। अभी तो लोग ये समझते हैं, अरे भाई ईमान की मेहनत तो गैरों में करो, ईमान की मेहनत ईमान वालों में कहाँ कर रहे, ये समझते हैं लोग। हालांकि मुस्तान दोस्तों बुजुर्गों हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा पे जो मेहनत फरमाई है, ईमान लाने वाले सहाबा पर, और सहाबा की जो मेहनत सहाबा पर हुई है वो तो बहुत लंबी है, बहुत तफसीली है, और मुशरिकीन और कुफार पे जो मेहनत की वो तो बहुत मुख्तसर है। इस्लाम ले आओ, नए लाते हो तो जिजिया दो, जिजिया नहीं तो मुकाबले पे तैयार हो जाओ, बस इतने मुख्तसर है उन पे मेहनत है, बाकी सारी मेहनत ईमान वालों पर है, सारी मेहनत। इसलिए अल्लाह पाक बार बार कह रहे हैं या अय्युहल लज़ीना आमनू आमिनू, ईमान वालों ईमान लाओ, ईमान वालों ईमान लाओ, बार बार ईमान वालों से ईमान लाने का मुतालबा है, क्योंकि ईमान के जितने तकाजे हैं प्यारे भाइयों उसके पूरा करने का मुतालबा तो ईमान वालों से, कि भाई नमाज का पढ़ने का मुतालबा किससे? गैर से, ईमान वाले से। रोजे का रखने का मुतालबा ईमान वाले से, ज़कात देने का मुतालबा ईमान वाले से, हज करने का मुतालबा ईमान वाले से। जब सारे अमाल का तकाजा ईमान वालों से है तो अपने ईमान अपने अमाल के अंदर आदमी तरक्की किस मेहनत से करेगा, उस मेहनत का मुकल्लफ कौन है? गैर है कि ईमान वाला? ईमान वाला मुकल्लफ है। हजरत साहबा साहबा पे मेहनत कर रहे हैं, साहबा को बाहर के माहौल से निकाल कर मस्जिदों के अंदर ला रहे हैं। लोग दावत समझते हैं सिर्फ बयान करने को, बात पहुंचाने को, इसको दावत समझते लो, हमने दावत दे दी। हालांकि मुस्लिम दोस्तों बुजुर्गों दावत ये मुतायन तरीका है जो नबी और साहबा के जरिए हमें मालूम हुआ है। नबी और साहबा के जज्बे के साथ, नबी और साहबा के तरीकों का पाबंद होकर अपनी जान और माल को लेकर अमली तौर पे लोगों को दीन पेश करना, इसका नाम दावत है। नबी और साहबा के जज्बे के साथ, नबी और साहबा के तरीकों का पाबंद होकर अपनी जान और माल को खर्च करते हुए एक एक उम्मती को अमली तौर पे दीन पेश करना, इसका नाम दावत है, ये दावत है। इसलिए मेरे दोस्तों बुजुर्गों हमें यकीन को दुरुस्त करने के लिए, यकीन को सही करने के लिए साहबा वाले तरीके पर आना है। तो साहबा का तरीका क्या था? साहबा का तरीका ये था कि लोगों को मस्जिद के बाहर के माती माहौल से, नक्शों वाले माहौल से मस्जिदों के अंदर लाते थे, अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह की ताकत, अल्लाह की कुदरत, अल्लाह की रुबूबियत समझाते थे। मस्जिद का माहौल इंतहाई नूरानियत का माहौल है, मस्जिद के बाहर का माहौल इंतहाई जुल्मत का माहौल है। मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि मस्जिद की नूरानियत का अंदाजा मुसलमान को नहीं है, इसलिए मस्जिद की नूरानियत का अंदाजा मुसलमान को नहीं है, वरना मस्जिद से निकलना कभी पसंद नहीं करता, और बाजार की जुल्मत का अंदाजा मुसलमान को नहीं है, वरना बाजार में घुसना कभी पसंद नहीं करता। इतना नूर इस माहौल के अंदर है, तरबियत की जगह मस्जिद है, हमारी मुलाकातों का मकसूद लोगों को अपने माहौल से निकाल के मस्जिद में लाना है, यहाँ ला के समझाओ अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह की कुदरत, अल्लाह की रुबूबियत, अल्लाह करते हैं, अल्लाह के गैर से नहीं होता है, और अल्लाह के करने के ज़ाब्ते उसके अहकाम है। नबी करीम अलैहिस्सलाम के जमाने में तो आम माहौल बना हुआ था मस्जिदों में जाके दीन की बात करने का, चोर को मस्जिद में बांधा जा रहा है, सख्त सख्त दिल वाले मुशरिकीन और कुफार उनको मस्जिद में बांधा जा रहा है, मस्जिद के माहौल में रखा जा रहा है। कितने सख्त दिल के कबीले वक्त सखीफ, कितने सख्त दिल के आदमी थे, आप अलैहिस्सलाम के पास है, ईमान कबूल करते हैं नमाज नहीं पढ़ेंगे, ईमान कबूल करते हैं रोजा नहीं रखेंगे, और ईमान कबूल करते हैं 3 साल तक अपने बुतों की पूजा करेंगे,
कितना सख्त थे, नमाज नहीं, रोजा नहीं, और 3 साल कुफ्र शिर्क करेंगे, ऐसे ईमान में दाखिल हो। आप इस्लाम ने कहा कि आओ इनको मस्जिद में रखो, मस्जिद के अंदर रखा, उनके दिल नरम पड़ गए। माना फरमा रहे हैं जब मुशरिक और काफिर का दिल मस्जिद के माहौल से नरम हो सकता है तो मुसलमान का दिल मस्जिद के माहौल से कितना नरम होगा। यहाँ लाके समझाएं अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह की ताकत, अल्लाह की कुदरत, यहाँ लाके समझाएं। अल्लाह के गैर सोने का खूब इनकार किया जावे, जितना अल्लाह के गैर सोने का इनकार किया जाएगा उतना अल्लाह की जात से ताल्लुक पैदा होगा। जितना कायनात में फैले हुए नक्शों का इनकार करेंगे उतना अमान सोने का यकीन पैदा होगा। मकसूद है बाहर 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 के माहौल में बातें कर रहे हैं, बाहर के माहौल में मुलाकातें कर रहे हैं। माना फरमा रहे हैं गश्त वालों की मिसाल तो ऐसी है जैसे डूबते वाले को पानी में से निकाल रहे हैं, डूबने वाले शख्स को पानी में से निकाल रहे हैं, और भड़कती हुई आग में कोई शख्स जर रहा है उसको अपने माहौल से निकाल रहे हैं। ऐसे बाहर के माहौल से निकाल के मस्जिद में लाए, वरना बड़े खतरात है बाहर बात करने में, काम के लिए भी, काम करने वालों के लिए भी, सुनने वालों के लिए बड़े खतरात, बड़े खतरात। एहतियात के साथ मस्जिदों में लाकर बात की जावे, जब जमीन आसमान का फर्क होगा जो बात मस्जिद के बाहर की जाएगी और जो बात मस्जिद में ला करके जाएगी, जमीन आसमान का फर्क होगा। जैसे मेरे दोस्तों बुजुर्गों एक बात ये, हम सब इस पर आ जावे, मौना की बातें अर्ज कर रहा हूँ, एक बात हम इस पर आ जावे कि मस्जिदों अपने 2.5 घंटे का मकसूद हम अपने अपने माहौल में जाकर लोगों को मुलाकातें करके मस्जिद के फजाइल समझा कर उसकी अजमत अहमियत समझा कर कितने इनाम है। हदीस कुदसी है, अल्लाह अकबर, हदीस कुदसी का दर्जा तो हदीस नबवी से ऊँचा है। अल्लाह फरमाने जो लोग मस्जिदों को आबाद करते हैं उनको रहमत दूंगा, उनको राहत दूंगा, उनसे रात का रास्ता आसान कर दूंगा, उनसे राजी हो जाऊंगा, उनको जन्नत में दाखिल कर दूंगा। ये इनाम है मस्जिदों की आबाद करने का। एक दीन की एक बात सीखने के लिए आदमी मस्जिद में चला जाए अल्लाह ताला उसको एक कामिल हज का सवाब दे देते हैं। कितने इनाम आते करेंगे इंशाल्लाह। मस्जिदों में लाकर बात करें, खूब अल्लाह की पढ़ाई समझाएं, अल्लाह की ताकत समझाएं, अल्लाह की कुदरत समझाएं, अल्लाह के गैर सोने का खूब इनकार करें। जितने नक्शे कायनात के हैं ये अल्लाह के तारुफ के लिए है, ये अल्लाह से इस्तेफादे के लिए नहीं। इब्राहिम सामने रास्ता बताया, सारे अल्लाह के गैर सोने का इनकार किया, तो जो अल्लाह के बनी हुई चीजों का इनकार करेगा वो बनाने वाले तक पहुंच जाएगा, जो मखलूक का इनकार करेगा वो खालिक तक पहुंच जाएगा, जो बनी हुई चीजों में फंस जाएगा वो बनाने वाले तक कैसे पहुंचेगा। सब का इनकार किया कि इन सब से नहीं होता, फिर अपने आप को अल्लाह की जानिब मुतवज्जे किया, तो ये होगा जब ईमान वाला असबाब को छोड़कर अमाल की जानिब मुतवज्जे होगा, जब ईमान वाला दुनिया को छोड़कर दीन की जानिब मुतवज्जे होगा, जब लोग हराम को छोड़कर हलाल की जानिब मुतवज्जे होंगे तो अल्लाह इनके इम्तिहान लेंगे। अभी लोग इसी में हैरान है, परेशान है कि हम तो हलाल इख्तियार किए हुए हैं, हमारे ऊपर हालात क्यों आ रहे हैं, हम तो अमन में लगे हुए हैं, हमारे ऊपर मुसीबतें क्यों है, इसी के मुख्तार लोग तो अल्लाह इम्तिहान लेंगे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के सारे गैर का इनकार किया है तो अल्लाह ताला इम्तिहान ले रहे हैं कि इनके दिल में अल्लाह के गैर का तासुर तो नहीं है, बड़ी भयानक आग जलाई गई है, और फिर अल्लाह तबारक जाने से फरिश्ते आ रहे हैं मदद के लिए, मलकुल बिहार, मलकुल जिबाल, पहाड़ों का फरिश्ता, हवाओं का फरिश्ता, आपकी मदद करें, अम्मा इलैका फला, आपकी तरफ से आए हो, हमें कोई आपकी जरूरत नहीं, हमें कोई आपकी हाजत नहीं। जिस वक्त आग में गिरने लगे उस वक्त तो जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, अल्लाह के नबी मदद कर दें, आपको अपने परों में उठा ले, इतने भयानक आग है, तो करे अम्मा इलैका फला, अल्लाह ने आपको भेजा है कि इजाजत लेकर आए, तो क्या हुक्म नहीं है बल्कि इसने पूछ कर आए कि हमें आपकी हाजत नहीं है। फिर अल्लाह ने बजाते खुद इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हिफाजत फरमाई है, कुलना या नारुकूनी बर्दा व सलामन अला इब्राहिम, बजाते खुद अल्लाह ने हिफाजत की इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, इतनी बड़ी कुदरत दिखाई आदमी सोच भी नहीं सकते। एक दिल अल्लाह के गैर से पास है तो अल्लाह ने मसाइल को हल करने में, मुसीबतों से दूर करने में अपने किसी गैर को इस्तेमाल भी नहीं किया, जब दिल में अल्लाह का गैर नहीं है तो मदद करने में अल्लाह ने अपने गैर को इस्तेमाल भी नहीं किया। मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे अल्लाह की जात से इस्तेफादे के लिए कायनात के यकीन निकलना शर्त है, अल्लाह की जात से फायदा उठाने के लिए
कायनात ऐसी निकलना शर्त है। ये बुनियाद है दोस्तों, यहाँ ला के खूब समझाए। अभी तो हमारा हाल ये है कि जब हम लोग असबाब से नाउम्मीद होते हैं ना, फिर खालिक की तरफ आते हैं। मौलाना फरमाने लगे, इससे बड़ी बेशर्मी, इससे बड़ी बेहयाई, इससे बड़ी बेगैरती नहीं हो सकती है कि मखलूक से नाउम्मीद होकर खालिक के पास आयो, डॉक्टर से नाउम्मीद होकर सदक़े की तरफ आयो, दवाओं से नाउम्मीद होकर दुआ की तरफ आयो। जब डॉक्टर ने जवाब दे दिया, जब चलो डॉक्टर ने जवाब दिया, अब सलातुल हज़ा पढ़ो, अब दुआ पढ़ो, अब सदका दो, डॉक्टर ने जवाब दे दिया, इतना नाराज होते हैं अल्लाह ताला। दोस्तों बुजुर्गो, जैसे इबादत में अल्लाह तबारक तआला का कोई शरीक नहीं है, ऐसी उम्मीद और खौफ ये सिर्फ अल्लाह का हक है, जिसमें अल्लाह की जात के साथ कोई शरीक नहीं है। उम्मीद किससे रखी जाएगी? सिर्फ अल्लाह से। और खौफ किसका होगा? सिर्फ अल्लाह से। ये दोनों अल्लाह का हक है। उम्मीद सिर्फ अल्लाह से रखी जाए, खौफ सिर्फ अल्लाह का दिल में होना चाहिए। हमने अपनी उम्मीदों को तकसीम कर दिया, कुछ अखबार से, कुछ अमान से, कुछ मखलूक से, कुछ खालिक से, कुछ दुनिया वालों से, कुछ अल्लाह तबारक तआला से। इबादत करते हुए मुसलमान ये कहते हैं, इनसे करा लो, इनसे करा लो, इनसे करा लो, इनसे हो जाएगा, इनसे हो जाएगा, इनसे हो जाएगा। मना करने लगे, इतने नाराज है अल्लाह तबारक तआला कि तुम मेरा खाकर मेरे गैर को बोलते हो, मेरे खाक मेरी नेमतें इस्तेमाल करके मेरे गैर की तारीफ करते हो, मेरी नेमतें इस्तेमाल करके मेरे गैर से तुम्हें उम्मीद है कि ये हमारे मसले हल करेंगे। तो जैसे इबादत में तकसीम नहीं है, इबादत सिर्फ अल्लाह का हक है, उसी तरह मुस्लिम दोस्तों बुजुर्गों, उम्मीद में तो कोई तकसीम नहीं है, उम्मीद सिर्फ अल्लाह का हक है। उम्मीद और खौफ किससे रखी जाएगी? सिर्फ अल्लाह से रखी जाएगी। उम्मीद भी अल्लाह से हो और खौफ भी अल्लाह से हो, किसी गैर के जाने मुतवज्जे ना हो। ये देखो अल्लाह तबारक तआला अपनी कैसी मदद दिखाते हैं, कैसी अपनी कुदरत दिखाते हैं, और कैसे अल्लाह तबारक तआला जबरदस्त कुदरत, अपनी कुदरत दिखाकर मुसलमानों के बड़े बड़े मसाइल हल करते हैं। हम तो सोच भी नहीं सके ऐसी मदद आएगी। बुनियाद क्या है मुहतरम दोस्तों? बुनियाद यह है कि उम्मत चलने फिरने वाली बने, खुरुश पे आए उम्मत। लोग इस्तिग़फ़ार का मतलब सिर्फ इतना समझते हैं कि गुनाहों से तौबा कर लो, आइंदा ना करने का अज़्म कर लो, गुनाह को छोड़ दो। माना फरमाने लगे, एक शर्त ये भी है इस्तिग़फ़ार की कि अपनी बस्ती छोड़ो, अपना माहौल छोड़ो, तब इस्तिग़फ़ार कामिल होगा। गुनाहों पे नदामत दियो, गुनाह भी छोड़ा जाए, आइंदा ना करने का अज़्म हो और दिलों में नदामत हो, और आप जिस माहौल के अंदर रहकर आदमी को गुनाह, आदमी से गुनाह हुआ है उस माहौल को छोड़े, तब इस्तिग़फ़ार कामिल होगा। बनी इसराइल का वो कातिल 100 कत्ल करने वाला अपने बस्ती छोड़कर निकला है नदामत की वजह से, खुरूज पाया गया, खुरूज। तो कितना अल्लाह की रहमत मुतवज्जे हुई है, कैसा जबरदस्त तो काम हुआ है, अल्लाह ने जमीन की जमीन का निजाम बदल दिया। हालांकि इंसाफ की बात यह थी कि अदाब के फरिश्ते लेकर जाते, लेकिन अल्लाह ने जमीन का निजाम बदला है। जिस तरफ जा रहा था उस तरफ की जमीन को पस्त कर दिया, कम कर दिया, जिस तरफ से निकला था उस तरफ की जमीन को बढ़ा दिया, और अदाब वाले फरिश्ते वापस चले गए, रहमत वाले फरिश्ते लेकर चले गए। अभी तो लोग इसी के अंदर मुब्तला है कि भाई दावत के जरिए अपनी सफाई होगी कि नहीं होगी। इस मरतबा इतना अहम जुमला मौना ने कहा कि अगर ये कहा जाए कि दावत से तस्किया नहीं होगा, अपनी तरबियत नहीं होगी, तो ये अंबिया और सहाबा की तरबियत का इनकार करना है। अलियाज़ु बिल्लाह, कि अंबिया की तरबियत नहीं हुई है, सहाबा की तरबियत नहीं हुई है, क्योंकि हम तो ये कह रहे हैं कि दावत से तरबियत कैसे होगी। तो अंबिया और सहाबा दावत पर थे, ये कहना कि दावत से तरबियत नहीं, जिसका मतलब ये है अल्लाह की बना कि अंबिया की तरबियत नहीं हुई है। आईने तस्किया इस मेहनत में, आईने तरबियत है। ये काम तो मुहतरम दोस्तों बुजुर्गों ऐसा जबरदस्त है, इतना अजीम शान काम है, ये तो हमें विलायत की चोटियों पे पहुंचा देगा। ऐसा काम विलायत की चोटियों पे पहुंचा देगा, इतनी जबरदस्त मेहनत है। बुनियाद क्या है कि हम लोग सहाबा के तर्ज पे मेहनत करें, ये बुनियाद है। तो जितना यकीन कामिल होगा उतना अमल ठोस होगा, इसलिए अमल पर आवे, अपनी नमाजों को बना बना कर सवार सवार कर अल्लाह के सामने पेश करें। सबसे पहली बुनियाद यह है मतलब दोस्तों बुजुर्गों, आमाल को असबाब के मुकाबले में ऐसे पेश करना चाहिए कि असबाब पे चोट पड़े, इनसे नहीं होती। अमल को ऐसे पेश करो, फर्ज को ऐसे पेश करो, अमल कैसे दावत दो कि असबाब से नहीं होता है, और अमल को सबब पे मुकदम करने का इतनी आदत डाले कि हम आदि बन जाते।
जहां कोई मसला पेश आए किससे कहें, अल्लाह से कहें, अमल को मुकदम करें। मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब रहमतुल्लाह के मलफूजात में बात है, मौलाना फरमाते थे चापलूसी की बात है, अपने हालात में मखलूक से मजबूर होकर खालिक की तरफ आयो, चापलूसी है। चापलूसी करते हैं ना लोग, एक से मजबूर होकर दूसरे से कह रहे हैं, मौलाना फरमाते चापलूसी की बात है, अपने हालात में मखलूक से ना उम्मीद होकर खालिक की तरफ आयो। ऐसे दावत फिर मेरे दोस्तों बुजुर्गों, अपनी नमाजों पर मेहनत करें, अपनी नमाजों को इत्मीनान के साथ, सुकून के साथ, अल्लाह की जानिब मुतवज्जो होकर, अल्लाह के ध्यान के साथ पढ़ने का एहतमाम करें, इबादत और दावत को जमा करें। इस मरतबा ऐसी बात मौलाना ने फरमाई, लोग दावत में लगे हुए हैं इबादत को हल्का समझ कर और इबादत में कोताही करके, दावत का एहतमाम है, जल्दी जल्दी नमाज पढ़ो मशवरा करना है, जल्दी जल्दी नमाज पढ़ो गश्त करना है, नमाज को बिगाड़ रहे हैं। दावत के जरिए इबादत में कमाल मकसूद था और दावत की वजह से इबादत को बिगाड़ रहे हैं। ऐसा जुमला मौलाना ने कह दिया कि जो लोग दावत की वजह से इबादत को बिगाड़ेंगे, अल्लाह पाक उनको इस्तेजराज में मुब्तला करेंगे। इस्तेजराज अरबी का लफ्ज है, इस्तेजराज कहते हैं, अल्लाह तबारक इनको गुमराही की तरफ ऐसे खींच के ले जाएंगे, ये अपने आप को हक पे समझेंगे। और कहाँ जा रहे हैं, गुमराही की तरफ, इसको इस्तेजराज कहते हैं अरबी में, गुमराही की तरफ जाएंगे हक समझते हुए, क्यों कि दावत की वजह से इबादत को बिगाड़ रहे, दावत की वजह से इबादत का हल्कापन पैदा हो रहा है, दावत की वजह से नवाफिल बिगाड़े जा रहे हैं, नवाफिल। हालांकि नफलों का एहतमाम होना चाहिए, कितना एहतमाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत का फरमाया था, इतना लंबा लंबा क़याम आप रसान नमाजों में फरमा रहे हैं कि आपके पैर पे वरम आ जा रहा है। एक मरतबा आपने इतना लंबा सज्दा किया है, हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इतना लंबा सज्दा कभी नहीं देखा था आप अलैहिस्सलाम का, जिस वक्त अल्लाह के नाम सज्दा किया है, हजरत आयशा फरमाने लगे मुझे यकीन हो गया कि आप दुनिया से रुख्सत हो चुके, जो लंबा सज्दा किया आपको यकीन हो गया कि आप अलैहिस्सलाम दुनिया से रुख्सत हो चुके हैं। सियात आयशा ने आप अलैहिस्सलाम का अंगूठा पकड़ा, तो आपने अंगूठा हिलाया कि हाँ हाँ आप दुनिया में तशरीफ फरमाएं, इतना लंबा क़याम, इतना लंबा रुकू, इतना लंबा सज्दा। अब तो लोग ऐसे इमाम को चाहते हैं जो फटाफट नमाज पढ़ाए, ऐसे इमाम को पसंद करते हैं, बल्कि फखरों के साथ कहते हैं हमारे इमाम तो ऐसे हैं 20 मिनट में मस्जिद के बाहर कर देते हैं। वाह वाह क्या कमाल है, तरावी भी वित्र भी तना तन फटाफट, वाह। दोस्तों बुजुर्गो, इस मेहनत के जरिए मखसूस अपनी इबादतों में कमाल पैदा करना है, अल्लाह के ध्यान के साथ, इत्मीनान के साथ, अल्लाह की जानिब मुतवज्जो होकर, अल्लाह के वादों के यकीन के साथ जंग के अल्लाह के सामने इबादत का एहतमाम किया जाए, दुआओं का एहतमाम किया जावे, लंबी लंबी नमाजों की मश्क की जावे, लंबी लंबी नमाजों की मश्क की जावे, कुरान शरीफ पढ़ने का खुसूसी एहतमाम किया जावे, कुरान शरीफ की तिलावत का खुसूसी एहतमाम, सजदा अल्लाह तबारक सजदे की हालत में बंदा अल्लाह के जात से सबसे ज्यादा करीब होते, कौन जा रहा है सज्दे की हालत में, लेकिन उसके बावजूद सज्दे से बेहतर क़याम है। हालांकि सज्दे में आदमी अल्लाह के जात से सबसे ज्यादा करीब होता है, मगर उसके बावजूद सज्दे से बेहतर क़याम है। उसकी वजह यह है कि सज्दे में आदमी तस्बीह पढ़ता है और क़याम में आदमी कुरान पढ़ता है। कुरान का दर्जा सारे अज़कार पर इतना बड़ा हुआ है जैसे अल्लाह का दर्जा सारी मखलूक पर है, कुरान का दर्जा इतना बड़ा हुआ है। मौलाना फरमाने लगे अब तो इबादत मुख्तसर करते हैं, ऐलान करना है, लोग चले ना जाने तो लोगों की वजह से अपना अमल बर्बाद करते हैं, जल्दी जल्दी नमाज पढ़ने लोग चले ना जाने, लंबी लंबी नमाजें पढ़ने के आदि बने, कुरान शरीफ की तिलावत का एहतमाम करें, कुरान शरीफ की तिलावत की मशगूली इतनी बरकत मशगूली है, जो लोग कुरान शरीफ की तिलावत में मशगूल हैं और इस मशगूली की वजह से दुआ मांगने की फुर्सत नहीं मिली, अपनी हाजतों को अल्लाह से पूरा करवाने की फुर्सत नहीं मिली, अल्लाह तबारक तआला खुद फरमाते हैं जो कुरान की मशगूली की वजह से दुआ करने से रह गए, अल्लाह पाक उनको मांगने वालों से ज्यादा अता फरमाएंगे और उनकी हाजतें दुआ करने वालों से ज्यादा पूरी करेंगे, जो कुरान में मशगूल है। कुरान को समझ के पढ़ने का एहतमाम करें, मौलाना फरमा रहे हैं
कितना अजीब हाल है, कुरान आदमी पढ़ता है कुछ पता ही नहीं अल्लाह क्या कह रहे हैं, हालांकि कुरान के जरिए बराए रास्त अल्लाह अपने बंदों से मुखातब है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु, या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ईमान वालों से अल्लाह कह रहे हैं, ऐ ईमान वालो, ऐ ईमान वालो, ऐ ईमान वालो, बराए रास्त अल्लाह मुखातब है ईमान वालों से, हमें पता ही नहीं। हम तो ये समझते हैं कुरान का समझना उलमा का काम है, उलमा जाने इसका माने मतलब, हालांकि कुरान के जरिए अल्लाह तबारक हर बंदे से बराए रास्त मुखातब। इस पर मुश्किल दोस्तों बुजुर्गों समझ कर कुरान शरीफ पढ़ने का इस्तेमाल करें। फिर मेरे दोस्तों बुजुर्गों इन सारी चीजों को अपनी जिंदगी में लाने के लिए फिरे अल्लाह के रास्ते में, इस काम की खसूसियत है फिरना, अल्लाह के रास्ते में चले फिर, फिरने का कोई बदल नहीं है। जब तक ये उम्मत खुरूज पर रहेगी उस वक्त मुश्किल दोस्त, उस वक्त तक उम्मत बातिल की मेहनत से बची रहेगी, और जहां फिरना खत्म हो जाएगा फिर बातिल दावत देगी, बातिल की दावत से हिफाजत जो होगी उम्मत के फिरने से होगी। अभी तो लोग ये मुतालबा करते हैं कौन कहा जाएगा अल्लाह के रास्ते में, कौन अल्लाह अपना अपना जान माल खपाएगा। मौलाना फरमाया लगे ये तश्कील तो अल्लाह के नबी मुशरिकीन से करते थे, मैं अभी नहीं मेरी मदद कौन करेगा, मैं अभी नहीं मुझे ठिकाना कौन देगा, मैं अंसुर नहीं मेरी मदद कौन करेगा, ये कहना कि भाई कौन कौन से आ रहा है, ये तो ऐसा है। अल्लाह के नबी ये तश्कील किससे करते थे, मुशरिकीन से, मैं अभी नहीं मैं अंसुर नहीं मुझे कौन ठिकाना देगा, मेरी कौन मदद करेगा। अल्लाह के रास्ते में निकलने का मुतालबा तो हर ईमान वालों से, अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं या अय्युहल लज़ीना आमनु कूनू अंसार अल्लाह, ऐ ईमान वालों तुम सब अल्लाह के दिन के मददगार बनो, कूनू अंसार अल्लाह सबसे मुतालबा है। जैसे नमाज का मुतालबा सबसे है, जिक्र का मुतालबा सबसे है, हज का मुतालबा हर सारे इस्तेआज़ा से है, उसी तरह मुस्लिम दोस्तों बुजुर्गों अल्लाह के रास्ते में चलने फिरने का मुतालबा हर ईमान वाले से, चले फिरे अल्लाह के रास्ते में। अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब मुसलमानों का अल्लाह के रास्ते में चलना फिरना, इस रास्ते में निकलने वालों की दुआ अल्लाह तबारक तआला अंबिया की तरह कबूल फरमाते, सहाबा से कई गुना मदद ईमान वालों की होगी जब ईमान वाले इस मेहनत पे कायम रहेंगे। सहाबा से 10 गुना मदद ईमान वालों को होगी, 50 गुना ज्यादा इनको अपने अमल पे अजर मिलेगा सहाबा से 50 गुना ज्यादा जब ये मेहनत पे रहेंगे। इसलिए मुस्लिम दोस्तों बुजुर्गों हम चले फिर अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह के रास्ते में चलने फिरने की बुनियाद माल नहीं है। लोग माल देखते हैं, माल किसके पास है, असबाब नहीं है। अल्लाह के रास्ते में चलने फिरने की बुनियाद ये तो अंदर की तड़प है, अंदर की बेचैनी है, अपने आप को सारे आलम का जिम्मेदार समझकर अल्लाह से मांगना है, फिर अल्लाह तबारक अपनी कुदरत दिखाएंगे। माल वालों से चीजों वालों से बेनियाज रहे, ये अल्लाह की मदद को खींचने का जरिया है। अगर शेख रहमतुल्लाह ने फरमाते हैं, मैं निजामुद्दीन में बैठा हुआ था इतिकाफ की हालत में, तो मुझे शोर सुनाई दिया, मैं घबरा गया कौन है, तो देखा मौलाना यूसुफ साहब बहुत गुस्से में और किसी को डांट रहे हैं। मैं फौरन कमरे में गया, मैंने देखा कि साहब है वो माल की बड़ी बड़ी रकम लेकर आपके पास हजरत हदिया कबूल कर, और आप उनको इन चार कुव्वत से डांट रहे, चले जाए यहां से, निकल जाए यहां से, उसको डांटे जा रहे। बादशाह फरमाते कि मैंने मौना से कहा, मौना यूसुफ साहब कि तुम जानते हो ये कौन है, इस आदमी का बड़ा गहरा ताल्लुक आपके वालिद साहब से था, हदिया साहब बहुत गहरे ताल्लुक रखने वाले, आप इनको यूं कह रहे हैं। मौना खामोश हो गए और फिर हजरत शेख ने उनको समझाया, अरे भाई जाने दो, माफ कर दें, छोड़ दें। मौलाना गुस्से में आ गए थे, कोई बात नहीं इंसान है, मुख्तलिफ किस्म के हालात पेश आते हैं, माफ कर दें। तो वो कहने लगे ये मौलाना हजरत शेख का कि हजरत फरमाए हजरत मुझे आपकी तसल्ली देने का उतना असर मेरे दिल पर नहीं हुआ है, और मैं आपकी तसल्ली से उतना मुतासर नहीं हुआ हूँ जितना मैं मौलाना की बेनियाजी से मुतासर हुआ, आपकी तसल्ली का उतना असर नहीं हुआ जितना असर मुझ पर माना की बेनियाजी का हुआ। और फिर वो आदमी ऐसी मेहनत में शरीक रहे, हत्ता के इंतकाल भी इसी मेहनत में हुए। ऐसा नहीं है कि असबाब होगा तो काम करेंगे, माल होगा तो काम करेंगे, चीजें होगी तो काम करेंगे। मसलन दोस्तों बुजुर्गों अल्लाह तबारक ताला तो ईमान वालों पर और दीन की मेहनत करने वालों पर इतने सख्त हालात लाते हैं कि उन हालात को देखकर जिनके दिलों में ईमान नहीं होता है वो तो शक में मुब्तला हो जाते, देखो ये ईमान वाले
इसमें कितने सख्त हालात है। बल्कि मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, अल्लाह तबारक ताला की सुन्नत यह है, जब अल्लाह ताला किसी से काम लेना चाहते हैं तो अल्लाह ताला उसके असबाब कम करना शुरू कर देते हैं। क्या करते हैं? कम करना शुरू कर देते हैं, असबाब कम करना शुरू कर देते हैं किनसे काम लेना है। और जिस सबब पे सबसे ज्यादा एतमाद होता है उसको तो इतना भयानक बना देते हैं कि आदमी उससे उम्मीद तो क्या लगाता, उसी से डर के भाग जाते। अभी तो लोग इसमें मुबतला है, उनसे कह दो उनसे कह दो, खूब कमाओ खूब लगाएंगे। एक साथी मुझसे कहने लगे, खूब कमाओ बोले खूब लगाएंगे। ये तो ये अल्लाह ताला की सुन्नत है। मूसा अलैहि सलाम ने काम लेने का इरादा किया, सारे अच्छे हालात से निकाला, मदियन से निकाले, शुएब अलैहि सलाम की सोबत से निकाला, ऐसे हालात के अंदर मुबतला है उसमें। और फिर जिस जिस डंडे पे सबसे ज्यादा एतमाद है, हाँ ये आसा या ये तुम्हें लाठी है, अतवक्कल अलैहा उसी पे सारा लेता हूँ, वह अहुश भी आला गनमी उसमें मेरे जानवरों की जरूरतें वाबस्ता है, उन पर पत्तियां गाड़ता हूँ, वलिया फिया मारी दोखरा उसमें तो बहुत मेरे मेरी हाजतें लगी हुई है, अलखया या मूसा डालो उसे। इस पर एतमाद है किसको डालो, तुमसे काम लेने का फैसला किया जाए उसे डालो, और उसे जमीन पर डाला। फैदा या हय्यतुन तसा, इतना भयानक अज़ा बना है, मूसा अलैहि सलाम देखकर भागे, जिसका एतमाद था उसकी शक्ल ऐसी बिगाड़ी कि उसे से देख के भाग रहे, क्योंकि काम लेना है। अल्लाह की सुन्नत है कि अल्लाह पाक जिन बंदों से काम लेना चाहते हैं उनको ऐसे हालात के अंदर मुब्तला कर देते हैं और असबाब इतना कम करना शुरू कर देते हैं ताकि लोग समझ जाए ये अल्लाह की मदद की बुनियाद पे काम करते हैं, असबाब की बुनियाद पे इनका काम नहीं होता, अल्लाह की मदद की बुनियाद पर। लाज पकड़ लीजिए, खुदा वाला तकब, इतना डर है मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में, इतना खौफ है, तो तुम की तरफ से पकड़ना चाहे कि नहीं नहीं मुंह की तरफ से पकड़ो, तो कंबल से कंबल हाथ पे लपेट, मूसा अलैहिस्सलाम ऐसे डरते डरते ऐसे हाथ लगाए कंबल लपेट कर हाथ पर, तो जैसे हाथ हाथ लगा है और वो अजहा लकड़ी बना हाथ टच हुआ, काम लेने का फैसला किए, तो काम लेने की बुनियाद असबाब नहीं है, चीजें नहीं है, माल और दौलत नहीं है, हुकूमत और खजाने नहीं है। लोग समझते कि माल की बुनियाद से काम होगा। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते थे, लोगों ने आपसे कहा कि हजरत कुछ असबाब अपने पास रखा करें, आपको काम करना है, दुनिया के बड़े बड़े सुफरा आपके पास आते हैं, उनको मेहनत में शरीक करना है, उनका इस्तकबाल इकराम करना है, कुछ माल भी आपके पास होना चाहिए। हजरत कहने लगे, तेरी जबान पे शैतान बोल रहा है। लोग कहते बहुत समझदार है, बहुत अच्छा मशवरा दे रहे हैं, तेरी जबान पे शैतान बोल रहे हैं। और फिर अगला जुमला आपने कहा, इतनी इबरत का जुमला है, फरमाने लगे जब अल्लाह ताला किसी कौम को ज्यादा दौलत दे देते हैं तो उनमें ऐसी दुश्मनियां पैदा करते हैं जो कयामत तक बाकी रहती है। तो ये बुनियाद नहीं है माल की बुनियाद पे काम। मौलाना सैयद अहमद खान साहब मक्की रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, कितनी अजीब बात है, मौलाना फरमाते थे जब मैं निजामुद्दीन में आया पहले मरतबा मेरे जेब में 40 पैसे नहीं थे और अल्लाह ने 40 हज करवा दिए। कितने पैसे नहीं थे? 40 पैसे मेरे जेब में नहीं थे और कितने हज करवाए अल्लाह ने? 40 हज। माल की बुनियाद पे काम होगा, ये बुनियाद है। अपने आप को कुर्बानी से और अपने आप को सिफात से और अपने आप को इखलास से अल्लाह के नजदीक कबूल करवाए। हम तो अल्लाह के लिए कह रहे हैं, हमें अल्लाह के घर से क्या कहें, क्या क्या चाहिए हमें? अभी अपने अंदर सिफात पैदा करें, अंबिया वाली सिफात, अंबिया वाला नहज, नबियों वाला काम तो नबियों वाली तरतीब पर होगा ना, नबियों वाली सिफात के साथ होगा। अपने अंदर मेहनत की अजमत और बसीरत पैदा करें, अहमियत, मेहनत की अजमत बसीरत, इतनी अहमियत मौलाना फरमा रहे हैं कि इतनी इतनी अजमत अपनी मेहनत की हर मेहनत करने वाले के दिल में होना चाहिए, कोई तकाजा इन्हें अपनी मेहनत से ना रोक सके, कोई तकाजा। सहाबा ने जब भी दावत के मुकाबले में किसी इबादत में मजबूर रहने को तरजीह दी है, अल्लाह के नबी ने कितनी तंबीह फरमाई, इब्न रवाहा को कितनी तंबीह हुई है, हालांकि जुमा का दिन है, अल्लाह के नबी के पीछे नमाज पढ़ना है, मदीने मुनव्वरा है, मस्जिद नबवी है, कितने ऊंचे फजाइल के जमा करने का ख्याल दिल में है,
और अल्लाह के रास्ते का जरा सा देर का खुरूज मौखर हुआ है, छूटा नहीं है, मौखर हुआ है। आधे दिन की बात कि जमात सुबह गई है और ये दोपहर में निकलेंगे, शाम में जाके मुलाकात करेंगे, आधे दिन की बात है। कितनी तंबी फरमाई, दो रिवायतें हैं। एक रिवायत में ये है कि तुम अपनी जमात से 500 साल पीछे रह गए, तुम्हारी जमात 500 साल आगे बढ़ गई। और दूसरी बात यह फरमाई, लव अन फक्ता मा फिलल जमीन मा अदरक फजल खद वतीम, सारी कायनात के अंदर जितने खजाने हैं अगर ये सब खर्च कर दोगे तो भी उनकी सुबह जाने की फजीलत तो हासिल नहीं कर सकते। बल्कि इस मरतबा मौलाना साहब साहब ने जुमला फरमाया, बहुत अहम जुमला है। मौलाना जो मुफ्ती जमान हसन साहब का वाकया बताते हैं कि हजरत रायपुर तशरीफ ले गए, यहाँ पे जमात तैयार है और वहाँ के माहौल में रहकर बड़ी नूरानियत महसूस हुई, तो वहीं के माहौल में रह गए और यहाँ का तकाजा पीछे पीछे होने लगा। मैंने इलियास साहब ने भेजा हजरत शेख को, हजरत शेख वहाँ तशरीफ ले गए, मुफ्ती साहब यहाँ क्या कर रहे हैं? क्या क्या बताएं, ऐसा नूर, ऐसी लज्जत, ऐसी मजा आ रही है, क्या बताएं, ऐसे माहौल में इतनी मजा आ रही है। तो हजरत शेख ने जुमला कहा कि मुफ्ती साहब कहाँ फंसे हो, इज्तिमाई इंफरादी अमाल के पहाड़, इंफरादी अमाल के पहाड़ इज्तिमाई अमाल के जर्रात से भी छोटे हैं। ये जुमला तो मौलाना हमेशा कहते हैं, कितनी इबरत का जुमला है, लेकिन अल इस्मत एक जुमला मौलाना ने बताया कि जब हजरत शेख उन्हें लेकर आए मुफ्ती साहब को, और मुफ्ती साहब निजामुद्दीन पहुंचे हैं, वहां रियाज साहब ने पूछा मुफ्ती साहब कहाँ रह गए थे, कहता क्या बताएं, रायपुर के माहौल में ऐसे मजा आ रही थी, ऐसी लज्जत मिल रही थी, वहां के माहौल को छोड़ने का दिल ही नहीं था। वहां रियाज साहब ने कहा, सुनो मुफ्ती साहब, जब भी कभी दावत के तकाजे के मुकाबले में इबादत का कोई अमल अच्छा लगने लगे, समझ लेना शैतान का धोखा है। दावत का तकाजा है और इबादत का कोई अमल अच्छा लग रहा है, चलो दावत तो बाद में भी दे देंगे, अभी इस इबादत में लग जाए। और मौलाना साहब ने कहा मुफ्ती साहब से, मुफ्ती साहब जब भी कभी दावत के किसी तकाजे के मुकाबले में इबादत का कोई अमल अच्छा लगने लगे, क्या समझे कि शैतान का धोखा है। मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, इनफरादी अमाल का करने वाला अपनी दात से अल्लाह के इताअत में मशगूल है, और दावत का देने वाला खुद भी अल्लाह के इताअत में मशगूल है, और हजारों को अल्लाह के इताअत में मशगूल करेगा। तो सोचो सही, एक आदमी तन्हा इबादत में मशगूल है, उसकी तन्हा इबादत पे अल्लाह को ज्यादा प्यार आएगा कि एक आदमी अपने इबादत के एहतमाम के साथ साथ दावत में मशगूल है, जिसकी वजह से हजारों दावत देने वाले बन जाए, उसकी इबादत पे अल्लाह को प्यार आएगा। क्यों भाई? इसलिए मुसलमान दोस्तों बुजुर्गों, चलना फिरना मकसूद है, चले फिरे अल्लाह के रास्ते में, यानी जिस मेहनत का गर्द गुबार इतनी कीमत अल्लाह के नजदीक रखता है, वो पूरी मेहनत की अल्लाह क्या कीमत आखिरत में देंगे, ये तो हम सोच भी नहीं सकते। गर्द गुबार, तीन हदीसें मिलती है अल्लाह के रास्ते के गर्द गुबार कितना कीमती है। हम लोग मैं इब्राहिम साहब के साथ एक सफर में थे, जुमा का दिन था, अच्छे कपड़े पहनकर सब बैठे थे, एक तकाजे पे जा रहे थे, ये बड़ों को कितना एहतसाब है और हम लोग कितने खाली है इससे। तो वो जब गाड़ी चली ना धूल में, तब खल्ला था वो बेगफ्तान धूल, तो सारा धूल मोहना के बदन पर आई। मोहना खिड़की के पास बैठे थे, मैं कहने लगा अरे अरे कैसे गाड़ी चला रहा ड्राइवर से का, तो वो सारा धूल आ गया मोहना के पास। मोहना कहने लगे गुबार उन फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते का गुबार है, इतना एहतसाब है अपने बड़ों, गुबार उन फी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते का गुबार है। तो जिस गुबार की तीन कीमत अल्लाह ने लगाई है, जिस मेहनत के गुबार की, जिस रास्ते की गुबार की तीन कीमत इतनी बड़ी बड़ी अल्लाह तआला अता फरमा रहे हैं, उस मेहनत के बड़े बड़े माहौल आमाल और उस मेहनत के करने वाले, उस पर जान माल खपाने वाले अल्लाह के नजदीक कितने महबूब होंगे। सबसे पहला मल ये है, सबसे पहले इनाम ये है, अल्लाह के रास्ते का गर्द गुबार जिस बदन पे लग जाएगा, बदन के जिस हिस्से पे लग जाएगा, मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, जहन्नम की आग तो दूर की बात है, जहन्नम का धुआं भी उस जगह को छू नहीं सकेगा। ला इस्तमी गुबार उन सभी अल्लाह व दुकान जानना, जमा भी नहीं हो सकेगा, इज्तिमा गलत, उस जगह जमा भी नहीं हो सकेगा जिस जगह अल्लाह के रास्ते का गर्द गुबार लगा हुआ। पहला इनाम। दूसरा इनाम, जितना गर्द गुबार बदन पे कपड़ों पर लगा होगा, अल्लाह ताला हश्र के मैदान में फरिश्तों से कहेंगे ये सारा गर्द गुबार ले लो, फरिश्तों से कहेंगे
सारा गर्द गुबार ले दो। है कोई दुनिया के अंदर कोई हाकिम जो मजदूर के गर्द गुबार की कीमत दे? वो कहेगा मुझे क्या करना, तेरा चेहरा गंदा हुआ है और तेरे कपड़े काले हुए, मैं क्या करूं? सुभान अल्लाह, क्या इनाम है अल्लाह के जाने से, कितना बड़ा इनाम है। असल में अल्लाह पाक फरिश्ते फरमाएंगे इनके बदन पे जितना गर्द गुबार लगा हुआ है वो सब ले लो और इसके बदले इनको जन्नत का मुश्क दे दो। कहां गर्द गुबार और कहां जन्नत का मुश्क, क्या मुकाबला है दोनों में? गर्द गुबार लिया जा रहा है और जन्नत का मुश्क दिया जा रहा है। अच्छा फिर क्या करेंगे गर्द गुबार, जन्नत में जमा करके रखेंगे? नहीं, अल्लाह तबारक का फरिश्ता जो फरमाएंगे इस गर्द गुबार का पाउडर बनाओ। क्या बनाओ? पाउडर। इस गर्द गुबार का पाउडर बनाओ और इनके चेहरे को हसीन बनाओ, इनके चेहरे पर गर्द गुबार लगाओ। जिस मेहनत का गर्द गुबार इतनी कीमत दिलाता है मुहतरम दोस्तों, वो मेहनत अल्लाह के नजदीक कितनी कीमत दिलाएगी। मैंने रियाज साहब का मामूल यह था रहमतुल्लाह अलैह का कि जमात की ताखीर एक रात के लिए गवारा नहीं होती थी। रात में जमात बनी कि रात में निकलो, कि मौलाना सुबह चले जाएंगे। मौलाना फरमा रहे क्या तुम इस बात को पसंद नहीं करते हो कि तुम अल्लाह अपनी रातें अल्लाह के रास्ते में गुजारो, जन्नत के बागात में गुजारो अपनी रातें? सोचो तो सही, यानी जिस मेहनत की रातें, हालांकि रात में आदमी कयाम करता है, आराम करता है, राहत हासिल करता है, रात में आमतौर पर कोई मुजादा नहीं होता है, जिस मेहनत की रातें जन्नत के बागों में गुजारना है मोहतरम दोस्तों, उस मेहनत के दिनों की क्या अहमियत होगी? दिन में तो मुजाहदे होते हैं, दिन में तो कुर्बानियां होती है, अब रातों का ये इनाम है अल्लाह के नजदीक, दिनों का क्या इनाम होगा? लोग समझते हैं अरे भाई तेरे को दुआ कर तो हिदायत मिल जाए, हम दुआ कर रहे हैं हिदायत मिल जाए। मौलाना फरमाने लगे कि अगर हिदायत का मिलना दुआओं पर मौकूफ होता, अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम से ज्यादा मकबूल दुआ वाला कायनात में कोई नहीं हो सकता। उनकी दुआओं के अंदर जो कबूलियत है, ऐसे कबूलियत किसी दुआ में आ सकती? अगर सिर्फ हिदायत का मिलना दुआओं पर मौकूफ होता, अंबिया इकराम दुआ करते थे, सारी कायनात पर अल्लाह हिदायत दे थे। अल्लाह पाक ने कितनी मेहनत कराई, कितनी मेहनत कराई, कितनी कितनी मरहूब है नबी करीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह के रास्ते की मेहनत। सुम्मा उक्तल, तीन मरतबा आपने फरमाया है मेरी तमन्ना है अल्लाह के रास्ते में जाऊं, शहीद किया जाऊं, फिर जिंदा किया जाऊं, फिर शहीद किया जाऊं, फिर जिंदा किया जाऊं, फिर शहीद किया जाऊं। आपने जुमला खत्म किया उक्तल पर। मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब ने फरमाया कि अल्लाह के नबी ने जुमला उहिया पे खत्म नहीं किया है, उक्तल पे खत्म किया। उक्तल पर अल्लाह के रास्ते की कुर्बानियां मकसूद है, हयात ने खत्म की है हयात पर कि जिंदगी अच्छी बन जाए, उक्तल पे जुमला खत्म किया है। मेरी तो तमन्ना यह है मैं अल्लाह के रास्ते में शहीद हो जाऊं, इस पर जुमला खत्म किया। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हम सब अल्लाह पे एतमाद करें, अल्लाह पे भरोसा करें, अल्लाह के बातों का यकीन दिलों में हो। इन्हें इससे मौलाना इलियास साहब तो रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि अगर कोई आदमी अल्लाह के दीन की मेहनत करे और अल्लाह की मदद का यकीन ना करे, उससे बड़ा फासिक और फाजिर कोई नहीं। इतनी बड़ी मेहनत कर रहे हैं और लोग सोचते हैं हमारी मदद होगी कि नहीं होगी, इससे बड़ा फिस्क कोई नहीं है, इससे बड़ा फिज्र कोई नहीं। इसलिए अल्लाह पे एतमाद करें, अल्लाह पे भरोसा करें, पूरे आलम को अपनी मेहनत का जिम्मेदार बनाएं, पूरे आलम को अपनी मेहनत का जिम्मेदार। देखिए मेहनतें होती तो कैसा जबरदस्त निखार अल्लाह पाक दुनिया के अंदर लाते हैं, हम सोच भी नहीं सकते। मौलाना अहमद दार साहब उलमा के जोड़ में कहने लगे, अमेरिका के एक शहर में मस्तूरात की जमात रुकी हुई थी, अमेरिका जैसे मुल्क में उसके एक शहर में मस्तूरात की जमात रुकी हुई है। तो जिस घर में कयाम था उस घर की औरत का कुरान सुना, उस घर की औरत का बहुत अच्छा लगा मस्तूरात को कुरान, इतना अच्छा कुरान पढ़ दिया, अमेरिका जैसे मुल्क में इतना बेहतरीन कुरान, क्या वजह है? तो कहने लगे देखो इसकी वजह यह है कि हमारा वक्त अल्लाह के रास्ते में रखता है, हमारे घरों में तालीम होती है, इस अमल की बरकत यह है कि हम लोग अपना फारिग वक्त कुरान के सीखने में, कुरान के सिखाने में लगाते हैं। हमारे इस शहर के अंदर लोकल फोन फ्री है, हम लोग लोकल फोन फ्री का क्या इस्तेमाल करते हैं, उससे बात कर, वो लतीफा, वो किस्सा, वो लायानी, इतना अमाल नामा काला करते हैं कहने की बात। लोकल फोन फ्री है, हमारे शहर में लोकल फोन फ्री है। तो मैं ये करती हूँ, मेरी एक सहेली अमरीका की औरत, वो कह रही मेरी एक सहेली आलमा है। तो मैंने उससे कहा कि बहन मेरा लोकल फोन फ्री है, आपका भी लोकल फोन फ्री है, आप मुझसे काफी दूर रहती हैं,
मैं आपके पास आ नहीं सकती, आप मेरे पास नहीं आ सकती है, क्या ही बेहतर होगा हम लोकल फोन की सहूलत इस्तेमाल करें कुरान सीखने में, कुरान सीखने में। तो वो रोजाना एक घंटा मुझे अपना कुरान सुनाती है और मैं रोजाना एक घंटा उसका कुरान सुनती हूँ। माना कहने लगे देखो हमारे दावत है घरों के अंदर तो दुनिया बातिल के असबाब को हक के सीखने में और कुरान के सीखने में इस्तेमाल किया जा रहा है, दावत घरों के अंदर है। और फिर दूसरी बात उलमा के जोर में बताई कि अगर दावत जिंदगियों से निकल जाएगी, दावत जिंदगियों से निकल जाएगी, इबादत तो बहुत बहुत बड़ी बात है, आमाल तो बहुत बड़ी बात है। मसलन दोस्तों जब दावत जिंदगियों से निकल जाती है, खुरूज खत्म हो जाता है, तो लोग कुरान का नुस्खा देखने से भी महरूम हो जाते हैं। तो इस मतलब उन्होंने मैं कारगुजारी बताई उलमा के जोड़ में भोपाल के अंदर। वहां कहने लगे कोयत के तलबा की जमात समरकंद के इलाके में, समरकंद ताशकंद ये सब रूस के इलाके, एक नंबर के दुनिया के बरकत वाले इलाके, जहाँ हजारों फुका मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन जिनका घर है घर, ऐसे इलाके में तलबा चल रहे हैं। प्यास का तकाजा हुआ, एक घर पे जाके पानी मांगा, अंदर से औरत ने लाके पानी दिया, पानी देकर फारिग हुए। कौन है आप लोग? मुसलमान है। कहाँ के रहने वाले हैं? सना फना इलाके के। क्या करते हैं? ये अमाल करते हैं। घर के अंदर आओ, घर के अंदर लेकर गए। इतना बड़ा बाग रोज का समरकंद ताशकंद उन इलाके का वाक्य, इतना बड़ा बाग, दुनिया की सारी चीजें मौजूद है। वो औरत कहने लगी मुसलमान है कि? हाँ मुसलमान है। कुरान शरीफ है तो बैग में मौजूद था, निकाल के हाँ कुरान शरीफ लीजिए। उस औरत ने उसको लिया, उसको चूमा, उसको सर पे रखा, उसको सर पे रखा, उसको अजमत उसका भोसा दिया। फिर उसने एक जुमला कहा कि फना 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 आदिम जानते हो? हाँ हाँ सब जानते हैं, वो मेरे ननियाल में है। और फना फना मुहद्दिस मुफस्सिरीन का नाम सुना है कि? हाँ हाँ वो मेरे ददियाल में है। फना फना उलमा मेरे ननियाल में और फना फना मुहद्दिसीन मेरे ददियाल में है और मेरी नस्लों ने कुरान नहीं देखा है। कई पीढ़ियां गुजर गई हमारी, कई पीढ़ियों के गुजरने के बाद आज हमने कुरान का नुस्खा देखा है अपने हाथों कि जहाँ दावत है तो अमरीका जैसे माहौल में लोकल फोन बातिल के आलात को कुरान के सीखने सिखाने में इस्तेमाल किया जा रहा है और जहाँ दावत निकल गई मुहद्दिसीन और फुकहा और मुफस्सिरीन के नस्लों का ये हाल हुआ कुरान शरीफ के देखने से महरूमों में। मेरे दोस्तों बुजुर्गों इसकी अजमत इसकी अहमियत इसकी बसीरत अपने दिलों में रखते हुए अल्लाह की ज़ात पे एतमाद और भरोसा करते हुए बड़े से बड़े खर्च के लिए दूर से दूर के लिए दूर से अभी मौलाना भोपाल में कहने लगे अब तो 1,00,000 से कम की बात ही मत करो। मजबूरी के दर्जे में बोले कोई मजबूरी हो तो 50,000 कबूल कर लेंगे, कोई मजबूरी 1,00,000 से कम की बात ही मत करो, बड़े से बड़ा खर्च है। बाहर मुल्कों में चलो फिर मुस्लिम दोस्तों अजीब हाल है लोगों में चले फिरेंगे। माना कहने लगे मीलों चलते चले जाओगे कोई एक अल्लाह का नाम लेने वाला नहीं मिलेगा, मीलों किलोमीटर नहीं करो मीलों चलते चले जाओगे कोई कलमा सिखाने वाला नहीं मिलेगा, ऐसा हाल है। इसलिए भाई अल्लाह पे एतमाद करें, भरोसा करें बड़े से बड़े खर्च के लिए और दूर से दूर के सफर के लिए। जिन लोगों ने अब तक नाम नहीं लिखाया है जल्दी से अपने नामों को जाहिर फरमाएं और आखिर तक बैठे रहें। बात जल्दी इसीलिए खत्म की है कि तश्कील जम के हो जाए, अब आपस में तश्कीलें करें। लोग तश्कील समझते हैं नाम लिखने को, ये नाम लिखना है, तश्कील तो पूरे मजमे की जिम्मेदारी है। हर एक दूसरे से तश्कील करे, हर एक एक दूसरे का साइन बनाए। तश्कील कहते हैं शक्ल बदल देने को, तश्कील के माना है सफील का मजदर है, शक्ल बदल दे रुख बदल दे में। दुनिया की नस्बत पर आया था अब यह दीन की नस्बत पर आ जा, वापस जाने की नीयत से आया था अल्लाह के रास्ते में जाने की नीयत हो गई। फरमाइए